4 औंस मक्खन में 50 जवे लहसुन के डाल के उसको फ्राई करना है। सूप तो हम बनाते रहते हैं, सर्दियों में तो आम शामी सूप बनते हैं हमारे यहाँ, लेकिन अगर गर्मियों में आपको नज़ला ज़ुकाम की शिकायत हो, खांसी की, तो फिर उसके लिए ये सूप जो है ना एक टॉनिक का दर्जा रखता है। समझ लें कि आपके लिए नज़ले ज़ुकाम के लिए ये सूप जो है, लहसुन का ये सूप टॉनिक का दर्जा रखता है। इसके लिए 50 जवे लहसुन के, जो कि तकरीबन 5 हेड्स ऑफ गार्लिक होंगे, उनको छील के मोटा मोटा काट के 4 औंस मक्खन आप गर्म करें हल्का सा, और उसके साथ ही आप लहसुन को डाल दें। एक छोटी प्याज काट लें और 2 से 3 आलू ले लें, उनको छील के उनको काट लें। लहसुन को आप ज़रा फ्राई होने दें, फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। लहसुन थोड़ा सा गोल्डन हो गया तो उसमें एक अदद कटा हुआ प्याज डाल दें। फिर 3-4 कटे हुए छिले हुए आलू डाल दें, उनको भी फ्राई करें। और इसके बाद 4 कप पानी और 4 कप यखनी डालें। और अगर आप आलू कम डालने हैं तो फिर 3 कप यखनी डालें, 3 कप पानी के डालें। सफ़ेद मिर्च और उसके साथ ही नमक भी आप हस्बे जायका शामिल कर दें। ये 2 कप पानी मैं डाल चुकी हूँ। अब ये तीसरा कप मैं पानी का डाल रही हूँ, और इसके साथ ही मैं चिकन की 3 कप यखनी भी डाल दूँगी, और फिर इनको हम गलने देंगे कोई 20 मिनट। ठीक है। उसके बाद फिर हैंड ब्लेंडर से मैं इसको खूब अच्छी तरह इसकी ना पेस्ट बना लूँगी। ठीक। 1 चम्मच मैंने सफ़ेद मिर्च डाली है और 1 चम्मच मैंने नमक का डाला है, और जब सूप तैयार हो जाएगा तो फिर उस वक्त मैं नमक का जायका चख के अगर थोड़ा और डालना हुआ तो फिर मैं शामिल कर दूँगी। तो आप ये समझें कि ये सूप नहीं बल्कि एक टॉनिक है, जो कि आपको नज़ला ज़ुकाम गला ख़राब हो तो उसके लिए ये बेहतरीन चीज़ है। ठीक है। और इसीलिए मैं आज इसको बना रही हूँ, क्योंकि मेरा गला भी कुछ ख़राब है और कुछ अफेक्ट हो रहा है मेरे पे नज़ले ज़ुकाम का, तो इसलिए मैं आज ये सूप बना रही हूँ। और मैंने सोचा मैं आपके लिए भी इसको रिकॉर्ड कर लूँ, ताकि अगर किसी को ज़रूरत हो तो आप उसको बना के दें। आलू देखें अगर गल गए हैं, अभी थोड़े से रहते हैं, 10 मिनट हुए हैं। अभी इसको 5-7 मिनट और पकाते हैं, और फिर उसके बाद मैं इसको हैंड ब्लेंडर के साथ ब्लेंड कर लूँगी। सूप को मैंने ब्लेंड कर लिया है। अब इसमें मैं आधा कप के करीब ये फ्रेश क्रीम डालूँगी। ठीक है। मैंने फ्रेश क्रीम डाल दी, इससे इसका ना बड़ा रिच फ्लेवर आ जाएगा। और अब इसको करते हैं ब्लेंड। क्रीम भी डाल दी हमने उसके रिच फ्लेवर के लिए।
थोड़ा सा और हमारा सूप गाढ़ा हो जाए। ये देखें, जितना आप इसको गाढ़ा करना चाहें आप गाढ़ा कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना करें, फिर उसमें बहुत ज़्यादा आपको गार्लिक फ्लेवर आएगी। इसको आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितना रखना चाहें आप रख सकते हैं। ये एक तरह से आपके लिए मैं टॉनिक शेयर कर रही हूँ, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब वगैरह के लिए। ठीक, क्रीम जो है वो घुल गई। ठीक है, अब इसे हम करते हैं प्यालों में पोर। ठीक जी, सूप हो गया हमारा तैयार। उसके ऊपर थोड़े से जब मैंने फ्राई करके वो स्प्रिंकल कर दिए हैं खुशबू के लिए। खुशबू तो वैसे इसमें लबालब आ रही है। तो ये जनाब जी हमारा हो गया टॉनिक नमा सूप, या सूप नमा टॉनिक, दोनों में से आप इसे कुछ भी कह लें। ठीक है।